अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे ये यूटोंग बस है। इसका एसी ऑन नहीं हो रहा है और एसी में क्या मसला आ रहा है, क्या एरर दे रहा है, ये भी आपको सारा बताते हैं। नाले भी दसना थोड़ी देर बाद। इसमें कोड आ रहा है 01। अब ये 01 कोड किस चीज़ का है ये अभी आपको बताते हैं। वायरिंग का भी हो सकता है और इसका एसी का जनरेटर भी हो सकता है। ये सारा आपको अभी बताते हैं। चलो और ना जाके ये एसी का सारा फ्यूज़ बॉक्स है, यहाँ पे पहले चेक करेंगे। उसके बाद इसके नीचे भी है एक बॉक्स लगा, वहाँ पे भी चेक करते हैं। फ्यूज़ां दे भी बनाना साल खोते ये तो सिर ला। अभी इसमें वायरिंग का मसला आ रहा है, अभी वो चेक करते हैं कि क्या इसमें मसला है। गाड़ी बंद कर दें। चलो बंद करो तेरी भैन। ये देखें, ये वायरिंग इसकी जनरेटर के साथ लग रही थी, तो ये वायरिंग भी ख़राब हुई है। अभी इसको सही करते हैं, फिर इसको चेक करके बताते हैं। चलें जी, अब देखते हैं इसको। ठीक है जी, ओके है। इसकी वायरिंग ठीक हो गई। वायरिंग का मसला आ रहा था, तो 01 का कोड उस वजह से आ रहा था। अभी एसी कंप्रेसर ऑन हो गया है। ओके, अस्सलाम वालेकुम।